टुकड़े टुकड़े होकर टूटे दिल के अरमां जो थे, मैंने उसकी आंखों में पहचाने। एक इसकी बहुत बहुत धन्यवाद। मैं शुरू करता हूँ। मैं 2 पोइम सुनाऊंगा। एक तो मैंने मतलब पोइटिक फॉर्म में लिखी है और एक को मैंने गीत की तरह लिखा है। वैसे मैं सिंगर नहीं हूँ तो फिर भी तो जो अभी मैं पोइम सुनाने जा रहा हूँ ये असल में एक कहानी है, प्रेम कहानी है। और ये इंसानों की नहीं है, ये है समंदर की और आसमान की, जिसे हम मेघा भी कहते हैं। बारिश, वर्षा, मेघा, तो इन दोनों की लव स्टोरी है जिसको मैंने लिखने की कोशिश की है। और ये रिसेंट पोइम है, ये मैंने कहीं सुनाई नहीं और मैंने ज़्यादा प्रैक्टिस भी नहीं की है इसकी, पर पहली बार सुना रहा हूँ तो कोई गलती होगी तो उसके लिए पहले से ही क्षमा। मैं शुरू करता हूँ कि नीला अंबर और समंदर अंतहीन से दिखते, नीला अंबर और समंदर अंतहीन से दिखते, दूर क्षितिज पर दोनों मिलते लेकिन कभी न मिलते। कि नीला अंबर और समंदर अंतहीन से दिखते, दूर क्षितिज पर दोनों मिलते लेकिन कभी न मिलते। एक बवंडर सागर का है, एक बवंडर दिल का। अरे वाह। जो बवंडर होते हैं सागर में भी होते हैं और हमारे इश्क में भी बवंडर होते हैं, दिल में भी बवंडर होते हैं। दिल के बवंडर को हम इश्क कह देते हैं। वाह। तो एक बवंडर सागर का है, एक बवंडर दिल का, करें तबाही ऐसी वाली कुछ ना छोड़ें जिंदा। कि एक बवंडर सागर का है, एक बवंडर दिल का, करें तबाही ऐसी वाली कुछ ना छोड़ें जिंदा। इश्क बवंडर दिल के अंदर उठकर मुझे बताता, सालों पहले गुजर गया उस पल की याद दिलाता। वो पल क्या है वो सुनिएगा। कि इश्क बवंडर दिल के अंदर उठकर मुझे बताता, सालों पहले गुजर गया उस पल की याद दिलाता। जिस पल हम बैठ के अपनी सारी खुशियां बुनते, एक दूजे के नहीं रहेंगे फिर भी दोनों मिलते। नीला अंबर और समंदर अंतहीन से दिखते, दूर क्षितिज पर दोनों मिलते लेकिन कभी न मिलते। जैसे दीवाना दिलबर को चाहे दिल की अंतहीन गहराई से, जैसे दीवाना दिलबर को चाहे दिल की अंतहीन गहराई से, अंबर भी सागर को चाहे अंतहीन ऊंचाई से। ऊंच नीच का भेद मिटाती इनकी प्रेम कहानी, ऊंच नीच का भेद मिटाती इनकी प्रेम कहानी। बारिश बनकर बहता है अंबर की आंख का पानी। याद जब आती सागर की, याद जब आती सागर की, तो अंबर अश्क बहाता, धर बारिश का रूप वो सागर से मिलने को आता। धर बारिश का रूप वो सागर से मिलने को आता। मेरी जो लास्ट अंतरा है इस पोएम का वो मैं सुनाता हूँ। कि मिलने का भ्रम पैदा करती अंबर सागर की जोड़ी, मिलने का भ्रम पैदा करती अंबर सागर की जोड़ी। दिल से दिल की बातें हों लब से बात ना निकले थोड़ी। नील समंदर और अंबर की प्रेम कहानी सी है, नील समंदर और अंबर की प्रेम कहानी सी है। अपनी प्रेम कहानी बारिश की गिरती बूंदों सी है। दूर से देखो, दूर से देखो तो ये कितने हसी नज़ारे लगते, छू दो इनको तो जाने मन ये टूट बिखरने लगते। नीला अंबर और समंदर अंतहीन से दिखते, दूर क्षितिज पर दोनों मिलते लेकिन कभी न मिलते, लेकिन कभी न। बहुत बहुत धन्यवाद। एक और कविता है मेरी जो कि मैं वैसे तो सिंगर नहीं हूँ लेकिन मैंने वही गीत के अंदाज में लिखी है, तो आप शब्दों पे फोकस करिएगा, आवाज़ पे नहीं। ये मैंने जो कविता लिखी है ये असल में खूबसूरती के ऊपर लिखी है कि कोई लड़की कितनी खूबसूरत हो सकती है और उसकी खूबसूरती को जो हम सब लोग लिखते हैं अपने गीतों में, चाहे उनको गीत कह लो, शायरी कह लो, गज़ल कह लो, मुक्तक कह लो, छंद कह लो, दोहा कह लो, तो उनसे जोड़ते हुए मैंने उसकी खूबसूरती को यहाँ लिखने की कोशिश की है।
मैं शुरू करता हूँ कि झुकी पलकों से शायरी हो, पलकें उठाते गीत कहाती। झुकी पलकों से शायरी हो, पलकें उठाते गीत कहाती। अंगड़ाई हैं गजल तुम्हारी, लट हटाते मुक्तक बन जाती। होठों से छू लूं देह तुम्हारी, बन जाती हो नज़्म एक प्यारी। आँखों के नशे में ऐसे डूबा, छंद दोहा में सब कुछ भूला। नियम नहीं मैंने माने हैं, कविता लिखना क्या जानूं मैं। नियम नहीं मैंने माने हैं, कविता लिखना क्या जानूं मैं। देख के तेरा चेहरा मैंने जाने क्या क्या गीत लिखे हैं। इन गीतों में मैंने अक्सर तुमको गाया, तुमको पाया। इन गीतों में मैंने अक्सर तुमको गाया, तुमको पाया। गीत नहीं है ये रूप तुम्हारा, गीत नहीं है ये रूप तुम्हारा। शब्दों से मैंने जिसे सजाया, बेचैनी है दिल में मेरे, या है शायद घायल मेरा दिल। बेचैनी है दिल में मेरे, या है शायद घायल मेरा दिल। मुझको घायल करने वाली नजर तुम्हारी और होठों का तिल। होठों के तिल को होठों से, होठों के तिल को होठों से छुआ तो मानो सिहर गई हो। रूह तुम्हारी रूह हमारी, रूह तुम्हारी रूह हमारी। दो रूहों की सिहरन से, दो रूहों की सिहरन से रची गई ये कविता श्रृंगारी। मिलन होने से मीत मेरी हो, बिछड़न में यादें बन जाती। झुकी पलकों से शायरी हो, पलकें उठाते गीत कहाती। पलकें उठाते गीत कहाती। बहुत धन्यवाद। अगर टाइम हो तो एक और पोएम सुना दूं, वरना फिर लास्ट में सुना दीजिए। आज बहुत सेकंड रुकिएगा। बस थोड़ी सी देर। ये जो पोइम मैंने लिखी है, ये बेसिकली जैसे लव पोइट्री लिखता हूँ मैं, तो ये भी एक लव पोइट्री है। इसमें यह है कि एक लड़की है, उसके कई चाहने वाले हैं। तो इस मतलब टॉपिक पे मैंने लिखी है कि एक हसीना कई दीवाने, एक हसीना कई दीवाने, किसकी होगी कौन जाने। एक हसीना कई दीवाने, किसकी होगी कौन जाने। कितनों ने मन्नत मांगी है, कितनों ने बांधे हैं धागे। कितनों की वो चाहत है, कितने हैं उसके परवाने। कितनों के दिल तोड़ेगी, कितनों से मुख वो मोड़ेगी। कितनों के दिल वो तोड़ेगी, कितनों से मुख वो मोड़ेगी। किसी एक की होगी लेकिन बाकी सारे हो जाएंगे बेगाने। एक हसीना कई दीवाने, किसकी होगी कौन जाने। तेरे दीवानों की पंक्ति में शामिल हैं हम भी दिल वाले। तेरे दीवानों की पंक्ति में शामिल हैं हम भी दिल वाले। दिल लेकर कब से खड़ा हुआ हूँ, इस ओर तू देखे तो जाने। बाकी सबसे मिले जब फुर्सत, बाकी सबसे मिले जब फुर्सत,
मुझसे भी नज़र मिलाना तुम, कोई बैर नहीं कोई गैर नहीं, आखिर क्यों लगते हैं तुमको अनजाने। एक हसीना कई दीवाने, किसकी होगी कौन जाने। क्या खूब लिखी है मेरी किस्मत तूने ओ ऊपर वाले, क्या खूब लिखी है मेरी किस्मत तूने ओ ऊपर वाले। दिल में मेरे बसा के उसको छीन लिए वो सपने सारे, जिन सपनों में छीन लिए वो सपने सारे, जिन सपनों में मैं उसको रखता था अपनी बाहों में बांधे। अब किसी और से बातें करती, किसी और के साथ रहती, टुकड़े टुकड़े होकर टूटे, टुकड़े टुकड़े होकर टूटे दिल के अरमां जो थे मैंने उसकी आंखों में पहचाने। एक हसीना, किसकी होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।